इस वीडियो को देखो गाइस, अगर हंसी ना आए तो लाइक फॉलो कुछ मत करना गाइस। अगर पहले वीडियो को देखो गाइस। चलो भाई, अभी देखो आगे आगे क्या होता है। साला तुमको रोके अभी हैं कि देखो बीड़ी आगे आगे मत क्या पियो। होता है। अगर चोरी करते समय खांसे चोरी करने आए तो गाइस। साले जान ले लेंगे तुम्हारी। यहाँ से कहानी स्टार्ट। साला तू फिर से बीड़ी पीने लगा। फेंक बीड़ी नीचे उतर। और अभी तो रुको। कौन है ये? क्या रहा है? अरे खतरनाक लोग।